बीजेपी सरकार को मनमुखी शासन रे बोलिला बुलडोजर जबरदखल नारे निरीह लोकों प्रति कठोर हेले मोहन पेट पाटला को नहीं रास्ता रे हट हट साधारण लोके सरकार को गुहारी करिबारु निरीहंको उपरे पड़िला प्रहार पुणी राज्य रे बोलिला बुलडोजर बीजेपी सरकार को मनमुखी शासन रे राज्य रे अधिकांश स्थान रे हटहटा हेउछंती निरीहवासी भुवनेश्वर परे एबे संबलपुर महानगर निगम पक्षरु सहरर पुनर्बार आरंभ होईछि जबरदखल उच्छेद प्रक्रिया लोकंक पेट पाटला को गोइठा मारी कठोर हेउछंती माझी सरकार लोकंक दानारे धोली देई सरकार जोर जबरदस्ती उच्छेद प्रक्रिया आरंभ करिसंती भूतपड़ा छकरु धनकौड़ा पर्यंत चलीथिबा जबरदखल भयरे मोती झरण छकरे उच्छेदकारी दल को स्थानीय लोकंक प्रबल विरोधर सम्मुखीन हेबाकू पड़िछि फलरे एठारे प्रबल उत्तेजना प्रकाश पाइछि तेणु जिला प्रशासन पक्षरु मोती झरण छकरु प्राय 200 मीटर पर्यंत विशृंखला को एड़ाइबा पई भारतीय न्याय संहिता आईन धारा 163 लागू करा जाइछि एपरिक एही अंचल रे 5 जनरु अधिक लोक एकाठी न हेबाकू डाकबाजी यंत्र जरिया रे चेतावनी मध्य दिया जाइछि उत्तेजना को दृष्टि रे रखी एठारे व्यापक पुलिस सुरक्षा बाहिनी को मुतयन करा जाइछि घटनास्थल रे 2 अतिरिक्त एसपी 2 एसडीओ 5 थाना अधिकारी उपस्थित थिबा बेले 20 रु अधिक प्लाटून पुलिस सुरक्षाकर्मी मुतयन होइछंती घटनास्थल रे उत्तरांचल आईजी समेत वरिष्ठ पुलिस अधिकारी माने पहुंची परिस्थिति अनुध्यान करिसंती पुलिस पक्षरु जबरदखल उच्छेद चालुथिबा स्थानर उभय पटु रास्ता को अवरोध करा जाइछि तेबे सरकार को एभली मन मुताबिक शासन पई अति हिनस्ता होउछंती लोकंक मुहरे दाना देबा बदल रे दाना छड़ाई तंकु रास्ता रे बसाई देउछंती सरकार जहां नै स्थानीय अंचल रे उत्तेजना सृष्टि होइछि रेड खोलो जितेंद्र संको रिपोर्ट न्यूज 95 ओडिया देश विदेश रो कोण अनुकोण टेक्निक खबर देखंतु आम सह यूट्यूब फेसबुक और इंस्टाग्राम रे आमको देखंतु लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने को आद्यम भूलंतुनी।